अपना ग्रेडिंग और पैकेजिंग करते हैं। ओके। जो मखाना के ना एक्चुअली 3 स्टेप होता है। पहले जो मखाने की फार्मिंग होती है, फार्मिंग में आपके माने कि वो उससे हम लोग लोटस सीड निकाले। लोटस सीड निकालने के बाद में फिर उस मखाने की फूडिंग होती है। ओके। कल मैं आपको अपने फूडी वाले प्लांट पे भी लेके चलूंगा ठीक है। कि कैसे हम लोग मखाने की फूडी कर रहे हैं। ये- मखाने की डिमांड आज के डेट में इंडिया में इतनी ज्यादा है ना, इंडिया मतलब इंटरनेशनल वाइड, मतलब इतनी ज्यादा डिमांड है मखाने की कि हमारे पास में काफी जगह से क्लाइंट्स आते हैं। ओके। नॉट फ्रॉम इंडिया, इंडिया से के बाहर से भी हम लोग के पास क्लाइंट आते हैं। तो ओके। ये थोड़ा सा मैनेज करना हम लोग ये चाहते हैं कि सारा आपका है? हाँ, ये सारा हमारा। आप जो पीछे आप ये देख रहे हैं क्रॉप, ये भी हम लोगों ने लीज पर ले लिया है। तो ये वाला आपका 11,000 स्क्वायर फीट की तो ये जगह है, और ये नेक्स्ट 11,000 हमने और ले लिया है। ओके। अपना इस पे लीज पे। तो हम लोगों का ये दोनों का जो दोनों जमीन है ना वो लीज पर ही है, बट कंस्ट्रक्शन हमारी होती है उसमें। जैसे अभी आप ये कंस्ट्रक्शन पूरा देख रहे हैं, ये चल ही रहा है, पूरी कंस्ट्रक्शन हमारी है। इसमें अभी हम लोगों का एक ऑफिस गेस्ट हाउस से तैयार हो गया, ये 3 वेयर हाउसेज हैं, ये रेडी है। इस पूरे प्रेमाइसेस में हम लोग क्या कर रहे हैं कि यहाँ पर हम अभी ये जो पोल है, वो वाला? हाँ ये वाला पोल। अच्छा, ये इस पोल से जो आप ये क्रॉप देख रहे हैं, जहाँ तक क्रॉप लगा हुआ है, उस क्रॉप से लेकर के यहाँ पर उस पिलर तक जो एक खंभा आप देख रहे हैं, ये जगह हम लोगों ने लीज पे ले रखी है। ओके। और इस पे अब काम शुरू होगा। मतलब ये मेरे ख्याल से कुछ 10-12 हजार स्क्वायर फीट लग रहा है। तो हाँ, 11,000 ये है और सेम 11,000 ये है। एक्चुअली जिस लैंड ओनर का ये है उन्हीं का वो भी है। सो फर्स्ट ऑफ ऑल पहले हमने ये लिया, लेकिन अब इसके बाद में क्या है कि इस पे एक्सपेंशन चल ही रहा है, और इसका लीज हमने मार्च से करवाया है। अब जैसे इसमें ये 3 वेयर हाउस है आपके, हाँ। एक में अप्रोक्सीमेटली कितनी क्वांटिटी आ जाएगी? सर क्वांटिटी क्या छोटा ही पड़ता है तो इसलिए हम लोग थोड़ा सा कहीं ना कहीं इसको एक्सपेंड कर रहे हैं। 3 यहाँ पर है और आप 3 और बनाने का सोच रहे हैं? नहीं, यहाँ पर अभी हम लोगों के पास में अब ये 3 नहीं बनेगा। ये तो हम लोगों ने स्टेप बाय स्टेप ग्रेडिंग वाइज बांटा हुआ था। अच्छा। अब क्या कि ये पूरा एक बड़ा वेयर हाउस बनेगा, क्योंकि हम लोगों को ना, हम लोग की मशीनरीज अभी ऑटोमेटेड नहीं है। अभी 90% काम हम लोग मैनुअल कर रहे हैं। तो इसीलिए होता क्या है कि हम लोग इस चीज को कहीं ना कहीं पे मैनेज कर पाए। ठीक है, अब ये आप जा सकते हैं? हाँ बिल्कुल। ग्रेडिंग मशीन, इस मशीन का काम होता है कि मखाने को घुमा करके जो उसमें से डस्ट पार्टिकल है वो निकालता है। फिर उसके बाद में ये मखाना यहाँ पर ग्रेड होता है कि सुता वाइज, कि mm वाइज। सबसे बड़ा है? सबसे बड़ा, फिर उसके नीचे छोटा, फिर उसके नीचे छोटा, फिर उसके नीचे छोटा, ऐसे करके प्रॉपरली होता है ये। तो ये मैं आपको यहाँ 6 सूता आएगा। हाँ, यहाँ चीज बताएगा। जैसा संडे है तो अभी तो क्या है कि आदमी जब रात को हम लोग छुट्टी होती है, तो इस तरीके से प्रॉपरली इसकी अरेंजमेंट है। और ये ग्रेडिंग होने के बाद बंद हुए हैं? हाँ, ये ग्रेडिंग होने के बाद। मतलब ग्रेडिंग का क्या है, इस मशीन की सबसे बड़ी फाइनेस्ट चीज ये है कि अगर आज मुझे 1 टन मखाना रेडी करना है यहाँ पर, और मैं मैनुअली कर रहा हूँ, तो उसमें कम से कम 5 दिन का प्रोसेस है। ये मशीन वही काम 1 घंटे में करती है। और हम लोग सहरसा के पहले फर्स्ट आदमी जो मशीन ली थी, वो हम पहले लोगों में से एक थे जिन्होंने ये मशीन परचेज की। इसके बाद में ग्रेडिंग का चलन और ग्रेडिंग की मशीन यहाँ पर शुरू हुई। और ना कितनी एक्यूरेसी कितनी है? 70%। एक्चुअली क्या है कि इसकी 70% है, और इसके बाद में भी एक मशीन और बेस्ट आ गई है। हम उसे भी प्लान कर रहे हैं कि अगले साल हम उसको खरीदें। ये मशीन अब कितने साल पहले ली आपने? मशीन को हो गए 2। कितने की ली थी? ये मशीन हमने ली थी ऑलमोस्ट आपकी 3 लाख रुपीज। अब दूसरी मशीन लेने की सोच रहे हैं, क्योंकि इस मशीन से हमारा काम नहीं चल रहा। अप्रॉक्स 5 to 7 लाख की मशीन है, प्लस वो पूरा कवर्ड है। अच्छा। जैसे ये ओपन है ना, वो प्रॉपरली कवर्ड है, और वो स्पेस भी इससे कम ले रहा है, और उसकी ग्रेडिंग कैपेसिटी भी इससे अच्छी है। ओके। जैसे इसकी एक्यूरेसी 70% आती है ना, उसकी जो एक्यूरेसी है वो आपकी अप्रॉक्स 85% है। वाओ, दैट्स अमेजिंग। ये वाला फोन आता है हाँ। अपने तो का वेयर हाउस है जिसमें बेसिकली पैकेजिंग और जिस पूरी पैकेजिंग होती है। मैनुअल जो ग्रेडिंग करना होता है वो ग्रेडिंग होती है। हाँ, ये मैनुअल वाला। इसमें 2 तरफ से लोग पकड़ के इसको ऐसे करते हैं। जी बिल्कुल। अच्छा। तो ये सब पे ग्रेडिंग वाइज लिखा होगा, जैसे ये 5 सूता है, ये 6 सूता है, ये 4 है, वो 4.5 है। 6 सूता इज इक्वल टू आपका आ गया 18 से 25 mm। जैसे ये माल है हमारा, ये दुबई जाना है, मैं आपको दिखाता भी हूँ थोड़ा सा। ऊपर वाला ये देखिए, ये जो माल है हमारा, वो ये अभी फिलहाल 1 कंटेनर दुबई जा रहा है। तो इसमें क्या है कि ये जो माल है जब दुबई जाता है ना, तो उसमें एग्जैक्टली हम लोगों को ना इसमें इसी तरीके से स्टिकर लगाना होता है, जिसमें हम लोग अरेबिक में भी अरेबिक में भी लिखा हुआ है। ये हमारी कंपनी का नाम, नेचर टू होम एग्रो। तो ये माल हम लोगों के डिस्ट्रीब्यूटर को पहले सप्लाई होगा, फिर डिस्ट्रीब्यूटर ने हमारे हम जिस कंपनी का हमने ऑर्डर लिया, फिर डिस्ट्रीब्यूटर वहां से उस कंपनी को हमें वहां पे बेचेगा। वो बेसिकली अपने ब्रांड में करेगा? नहीं, अपने ब्रांड में नहीं करेगा, वो ऐसे लूज में ही जाना है। एक्चुअली क्या है कि जो दुबई में ग्लोबल बिजनेस में, ग्लोबली इंडस्ट्रीज में जो अभी हम काम कर रहे हैं ना, वो थोड़ा सा अलग तरीका है। ये क्या चीज? अच्छा, ये तो वो वेइंग मशीन। ये सारी वेइंग मशीन्स हैं। और तो एक बात बताइए, ये तो सब कुछ
मुझे मैनुअल लग रहा है, तो आपका जो जैसे जब बल्क में आप यहाँ पैकिंग कर रहे होते हैं तो ये सब लोग मैनुअली इसको वे करते हैं, सब बैंक तो इसको Actually, बहुत सारी हाँ, इसको ऑटोमेट करते हैं। कर रहे हैं हम लोग, लेकिन एक्चुअली क्या है कि एक्चुअली ये बहुत महंगा आइटम है। अच्छा, हमें कभी भी कुछ भी हो, कम से कम 1.5-2 करोड़ का तो स्टॉक एनी टाइम मेरे गोडाउन में रहता है हमेशा। अब ये टोटल मखाना इस टाइम 1.5 करोड़ का है। 1.5 करोड़ से ज्यादा का है। ये जैसे अभी बोरियां रखी हैं, एक हाँ। बोरी अंदाजा कितने किलो की आप बता रहे थे? 8 किलो की। नहीं, एक बोरी अंदाजन 10 किलो की है। 150 बोरी तो सिर्फ वही 150 वहाँ हो गई, 150 यहाँ हो गई, ये 150 बोरी होगी। हाँ, 300। फिर ये हाँ ये 100 नहीं होगी, ये आपकी 50-60 होंगी। नहीं, 100 भी है ये, अप्रॉक्स आपकी 100 भी ये भी है। 300 और 100 तो 400। हम्म। 400 बोरी का मतलब है 4000 किलो, मतलब 4 टन का तो अभी इधर है, 4 टन और जो उधर रखा था वो अलग है। ये आप लोग का भी एक्स्ट्रा वेयर हाउस है। केमिकल्स के बारे में बताना चाहते हो अभी? केमिकल्स का कर लेंगे, मतलब नहीं, इसको इंक्लूड नहीं करते हैं क्योंकि ना फिर उनके ये सारे के सारे जो वेयर हाउस है ना, ये 800 स्क्वायर फुट में है। अभी हम लोग थोड़ी सी अपनी कर रहे हैं कि जो ये आप देख रहे हैं ना, इसको भी हम नेक्स्ट ईयर इसी साल में इसको पूरा, हाँ 2403 है, तो ये 800 का एक हुआ आपका, तो 2400 के 3 गोडाउन्स हो गए। 2400 स्क्वायर